हेलो दोस्तों, आज हम लोग खेलने वाले क्राफ्टिंग एंड बिल्डिंग। इसमें हम लोग खेलने वाले सर्वर बेटवर्स का सर्वर। दोस्तों ये देखिए हम लोग ज्वाइन हो चुके हैं। तो आज हम लोग खेलने वाले हैं बेटवर्स। मैं उतना ज़्यादा प्रो नहीं हूँ एंड बेटवर्स में मैं उतना ज़्यादा प्रो नहीं हूँ। फर्स्ट टाइम मैं सारे सर्वर को खेल रहा हूँ। तो मैं माइनक्राफ्ट के भी बहुत ज़्यादा वीडियो डालूँगा। तो इसका सेकंड पार्ट भी आएगा। मैं ये वाला गेम में नहीं खेलूँगा, माइनक्राफ्ट में खेलूँगा दोस्तों। और 10 सेकंड में स्टार्ट हो चुका है। 5 4 3 2 1 स्टार्ट होगा। सो हम स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। और पहले हम लोग लेते हैं इस क्या बोलते हैं कॉपर है, इसके कुछ भी बोलते हैं मेरे मान नहीं। और ये आयरन आ चुका है। तो हम लोग गोल्ड से कोई भी बाई कर सकते हैं, डायमंड के स्वाद बाई कर सकते हैं, कोई भी बाई कर सकते हैं दोस्तों। सो दोस्तों अब हम लोग को बाई करना है एक ब्लॉक्स वूल हम लोग को बाई करनी है। और उसके अक्सर चलते हैं आयरन लेने दोस्तों। हम लोग क्राउच करके जाएंगे क्योंकि मैं बेटवर्स में उतना ही प्रो नहीं हूँ। और हम लोग पहले जाते हैं गोल्ड लेने, और हम लोग गोल्ड लेने जाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हम लोग 9 ब्लॉक लगा दी है। उससे एक गोल्ड लेते हैं और एक गोल्ड तो मिल चुका है। और इधर पे तो गोल्ड नहीं आया है। तो तीन गोल्ड से हम लोग एक डायमंड की पिकैक्स लेंगे। वही इधर पे बंदे हैं दोस्तों, छिल देते हैं लोग को। वही पीछे एक बंदा है यार, उसे मारने जाते हैं। वही ये ले और इसके पास स्टोन की शॉट है। ये तो मार रहे यार हम लोग। अरे यार मैंने बोला था ना मैं पीवीपी में उतना ही प्रो नहीं हूँ, यानी कि मैं इसमें बहुत ज़्यादा नूब है यार। उतना ही नूब नहीं, मैं खुद को नूब बोल रहा हूँ दोस्तों। शायद वो मर चुका है और ये फॉल ऑफ द वर्ल्ड चल चुका है दोस्तों। ये क्या दोस्तों, ये येलो टीम सामने है। इसमें हम लोग को क्यों मारा दोस्तों। इसमें तो वही चलता है मार लेने का। वो ये रहा वो बंदा। अच्छा ये मेरा ही बंदा है। मैं इसमें ऑरेंज टीम हूँ दोस्तों। और ये रहा वो दोस्तों बंदा। हम लोग इसे अभी मारते हैं। ये लास्ट गोल्ड शायद इसमें मिल जाए। और अरे यार ये तो लास्ट गोल्ड नहीं मिला। 3 गोल्ड्स और ये इधर पे गोल्ड है दोस्तों। और यार अभी तक नहीं आए। 3 गोल्ड मिल चुके हैं दोस्तों। एक साथ चलते हैं और लेते हैं स्वॉर्ड। अरे नहीं, मैंने स्टोन की शॉट नहीं ली है दोस्तों। हम लोग को एक से बाई करना होगा। और 11 आयरन मिल चुके हैं हम लोग को। इससे हम लोग ले सकते हैं आयरन और डायमंड के स्वॉर्ड। डायमंड के स्वॉर्ड में बाद में लूँगा। अभी मैं बेट को अपग्रेड करूँगा दोस्तों। सो हम लोग बेट को अपग्रेड कर देते हैं। हम लोग लगा रहे हैं दोस्तों ब्लॉक्स। सो हम लोग लगा रहे हैं। बेट को कवर करने से कोई भी हम लोग का बेट नहीं तोड़ पाएगा दोस्तों। अरे यार हम लोग चेक चलते हैं और लेते हैं डायमंड की स्वॉर्ड। और ये ले ली हम लोग ने डायमंड की स्वॉर्ड। और
ये देखिए दोस्तों, हम लोग जा रहे हैं और ये पर्पल वाला बंदा आ चुका है दोस्तों, इसके हम लोग मारना है। अरे यार, मैंने पी बताई लोड नहीं हुई, ये हार्ड वाली है, वाली है और मैंने उसे निपटा दिया है। छोड़ो उसको, छोड़ो, हम लोग चेक से कवर करते हैं अपने बेड को। और सो दोस्तों, हम लोग कवर कर रहे हैं अपने बेड को।